Hello everyone, welcome to all. So today we are going to start our lesson third. Name of the lesson is Ishwaran the Storyteller. And this lesson is taken from our book Moments. So this lesson is very interesting lesson. You can see it, this is a lesson is about a storyteller. And yes, we are going no more about this. So mainly I am going to tell you so how many characters are there. So characters are there in this story. There are three characters. One is Ganesha, one is Mahendra, and one is Ishwaran. So Mahendra and Ganesha. So Mahendra is telling a story to Ganesha. And Ishwaran is telling a story to Mahendra. So the thing is there, who is Mahendra? So we are going to know more and what happened to him, what is this story. So we are going to know more about this all. So let's start. The story was narrated to Ganesha by a young man Mahendra. So this story is narrated to Ganesha. Ye kahani batai hai Ganesha ne kisko, Ganesh ko batai hai kisne, Mahendra ne. Yes, you. And he was a junior supervisor. And who is this Mahendra? Yes, it is going to speak. It is going to tell this lesson to us. Yes, you. He was a junior supervisor. So Mahendra was a junior supervisor in a firm, and that firm was a construction firm. So that construction firm was constructing what? Bridges, factories, dams, and so on. So that's firm. And in that firm, Mahendra was working, and he was working as a junior supervisor there. So Mahendra job was to keep an eye on the activities at the work site. So Mahendra's duty was to keep eye. कि काम की देख रेख करना महिंद्रा का काम था. जितनी भी साइट्स होती थी, हर साइट्स पे काम को देखना, कैसा काम हो रहा है, ये सब कुछ करना वो महिंद्रा का काम था. He had to keep moving from one place to every now and then he as ordered by his head office. From a coal mining area to a railway bridge construction site. From there, after a few months, to a chemical plant which was coming up somewhere. So he had to keep moving. So Mahendra ko ek jagah se dusri jagah pe aana jana padna tha, pad raha tha. Kyon? Kyunki kahi jagah pe kaam chale hote the, to har jagah pe usko jana padta tha, kaam ko dekhna padta tha. To ek baar wo agar wo railway bridge pe kaam kar raha hai, to dusri taraf wo coal mining mein kaam kar raha hai, to wahan pe usko jana pad raha hota tha. To is tarah se Mahendra jo tha wo pure kaam ko dekh rekh kar raha hota tha aur pure kaam ki report jo thi wo apne head office mein bhejta tha aur pure kaam ki jo report thi wo jo bhi head office se order aate the un orders ko follow karta tha. He was a bachelor. Mahendra jo tha wo bachelor tha. His needs were simple and he was able to adjust himself to all kinds of odd conditions, whether it was an ill-equipped circuit house or a makeshift canvas tent in the middle of a stone quarry. So, वो bachelor था and bachelor होने के बावजूद उसकी जो ज़रूरतें थी वो बहुत ही simple थी और वो अपने आप को किसी भी माहौल में and he was able to adjust. वो किसी भी माहौल में अपने आप को adjust कर लेता था. Yes, you. हर condition में अपने आप को adjust कर लेता था. चाहे वो किसी कैसी भी condition हो, वो अपने आप को circuit house में रख लेता था, वो अपने आप को tent house में रख लेता था. कोई भी प्रॉब्लम उसको नहीं थी. बट वन एसेट ही हैड वाज हिज कॉक. बट उसकी एक प्रॉपर्टी थी, उसके एक साथ एक था, वो था उसका कॉक जिसका नाम ईश्वरन है. द कॉक वाज क्वाइट अटेंड टू महिंद्रा एंड फॉलोड हिम अनकंप्लेनिंगली वेर एवर ही वाज पोस्टेड. सो जहां कहीं भी महिंद्रा की पोस्टिंग होती, जहां कहीं भी महिंद्रा जाता अपने काम के लिए, तो उसका जो कुक था ईश्वरन, वो हमेशा बिना कोई शिकायत किए उसके साथ रहता था, जाता था. वेर ही वॉज पोस्टेड, जहां भी उसको पोस्ट मिलती थी. ही कुक्ड फॉर महिंद्रा, वो महिंद्रा के लिए खाना बनाता. वॉश हिज क्लॉथ्स, उसके कपड़े धोता. एंड चैटेड अवे विद हिज मास्टर एट नाइट, और रात को अपने मालिक के साथ बातें करता था. ही कुड वेव आउट एंडलेस स्टोरीज एंड एनेक्डोट्स ऑन वेरिड सब्जेक्ट्स. तो वो अलग अलग सब्जेक्ट्स के ऊपर बहुत सारी कहानियां, जो खत्म ना होने वाली कहानियां हैं, वो बुन लिया करता था या अपने मालिक को सुनाया करता था. ईश्वरन आल्सो हैड एन अमेजिंग कैपेसिटी टू प्रोड्यूस वेजिटेबल्स एंड कुकिंग इंग्रेडिएंट्स सीमिंगली आउट ऑफ नाउएवर इन द मिडल ऑफ ए डेसोलेट लैंडस्केप विद नो शॉप्स विजिबल फॉर माइल्स अराउंड. सो ईश्वरन की एक और खासियत, एक और कैपेसिटी बताई कि ईश्वरन भी क्या करता था. ईश्वरन कि जहां कहीं भी जाता तो वो वहीं पे
सब्जियां उगाता, अपने मालिक को अच्छी अच्छी टेस्टी डिश बना के खिलाता। और वो उस ऐसे माहौल में जहां पर मिलों तक कोई दुकान नहीं होती, तो वो उस टाइम पे भी अपने मालिक को सब्जियां बना के खिलाया करता था, उगा के खिलाया करता था। He would miraculously conjure up the most delicious dishes. और ही miraculously में चमत्कारिक ढंग से वो बहुत ही अच्छी डिशेज अपने मालिक के लिए बनाता था, और वो जो डिशेज बनती थी वो फ्रेश वेजिटेबल से बनती थी। विद एन आवर ऑफ अराइविंग द जिंक सेट शेल्टर एट द न्यू वर्क प्लेस, कि खाना जो सॉरी जगह पे पहुंचने से पहले, उनके आने से पहले खाना रेडी हो जाया करता था। सो महिंद्रा वुड बी अप अर्ली इन द मॉर्निंग एंड लीव फॉर वर्क आफ्टर ब्रेकफास्ट। सो महिंद्रा जो था वो सुबह जल्दी उठता और फिर वो अपना ब्रेकफास्ट करने के बाद काम के लिए निकल जाता, कैरिंग सम प्रिपेयर्ड फूड विद हिम, और अपने साथ पका हुआ खाना मीन अपने साथ लंच भी लेके जाता। Meanwhile, Iswaran would tidy up the shed. और इस दौरान जब वो चला जाता, महिंद्रा जब अपने काम पे चला जाता, तो Iswaran अपने उसके कमरे को साफ करता, washes the cloth, कपड़े धोता, and have a leisurely bath. और एक पोल बहुत ही फिर मजे में नहाता, pouring several bucket of water over his head. और अपने सिर के ऊपर कई सारी बाल्टियां पानी की डाल लेता। Muttering a prayer all the while, और जब ऐसा कुछ वो कर रहा होता, नहा रहा होता, तो फिर वो एक प्रेयर भी गा रहा होता था। It would be lunch time by then, और इस दौरान लंच टाइम हो जाता। After eating, खाना खाने के बाद, he would read for a while, वो कुछ टाइम पढ़ता, before dozing off, सोने से पहले। The book was usually some popular Tamil thriller, running of 100 of pages. जो वो एक तमिल की बुक पढ़ रहा था, और उस तमिल की बुक जो थी वो एक थ्रिलर बुक थी, बड़ी रोमांचक बुक थी, और वो रोमांचक बुक थी उसमें बहुत सारे पेजेस थे, बहुत सारी कहानियां उसमें थी। इट्स इमेजिनेटिव डिस्क्रिप्शन एंड नैरेटिव फ्लोरिसेस वुड होल्ड Iswaran इन थ्रॉल। सो इट्स इमेजिनेटिव डिस्क्रिप्शन, तो कहानी सॉरी जो बुक है, बुक की जो इमेजिनेटिव काल्पनिक डिस्क्रिप्शन है, नैरेटिव और उसके जो नरेशन है, कहानियां की जो नरेटिंग है, वो नरेटियां नारेटिंग्स वगैरह Iswaran को पकड़ के रखती थी, Iswaran को बड़ा इंटरेस्टिंग फील कराती थी। His own description were greatly influenced by the Tamil author that he read. Okay, उसके खुद के इन descriptions भी, जब वो कहानियां सुनाता Iswaran, तो खुद के description भी बहुत ही अच्छे description हुआ करते थे, और वो description उस तमिल राइटर्स के साथ, उन तमिल ऑथर्स के साथ मैच करते थे। When he was narrating even the smallest of incidents, जब वो कभी बहुत ही छोटी कहानी भी सुना रहा होता, he would try to work in suspense, तो वो उसमें भी suspense मिला देता था, and surprise, उसमें भी हैरानी मिला देता था। Yes, you, and ending up into the account. Okay, for example, एक बार, for example, instead of saying that he had come across an uprooted tree, for example, instead of saying that he had come across an uprooted tree on the highway, he would say with eyebrows stubbly. So he is telling, mean ke jo kahaniyan sunata tha, wo kahaniyan wo kis dhang se sunata tha, ye yahan pe bataya hai. Ki jab kabhi agar kisi matlab road ke upar, highway mean pathrile road jo hote hain, उन पे अगर कोई पेड़ उखड़ जाता, तो वो उस पेड़ की कहानी को ऐसे बताने वाले, भाई पेड़ गिर गया, तो ये बताने की बजाय वो कहता विद आई ब्रोज स्टेबली और उसकी आंखें बौहें तन जाती। यस यू, एंड हैंड्स हेल्ड आउट, उसके हाथ फैल जाते इन एंड ड्रामेटिक गेस्चर, और फिर ड्रामेटिक गेस्चर में कहता द रोड वॉज डेजर्टेड एंड आई वॉज ऑल अलोन, रोड बहुत ही सुनसान था और उस सुनसान रोड पे मैं अकेला था। Suddenly, I spotted something that looked like an enormous busy beast lying sprawled across the road. So, suddenly, अचानक मैंने देखा कि रोड के ऊपर एक बहुत ही बड़ा बीस्ट, एक बहुत ही बड़ा बालों वाला बीस्ट रोड के ऊपर पसरा हुआ पड़ा है। I was half inclined, मैं थोड़ा सा उसके नजदीक गया, to turn and go back. तो मैं उसके नजदीक गया, लेकिन मैं फिर से वापस आया। But as I came closer, बट जब मैं जैसे ही उस जानवर के पास पहुंचा, आई saw that इट was a fallen tree, तो मैंने जाके देखा कि ये तो एक पेड़ है। With its dry branches spread out, और उसकी जो सूखी टहनियां है वो फैली हुई है। Mahindra would stretch himself back in his canvas chair, और महिंद्रा अपने आप को अंदर कैनवस चेयर के ऊपर
बिठा लेता एंड लिसन टू ईश्वरन्स टेल्स अनक्रिटिकली, और ईश्वरन की कहानियां सुनता था. सो अप टू नाउ वी कम टू नो दैट यस ईश्वरन इज टेलिंग द स्टोरी. ईश्वरन कहानियां सुनाता है किसको? महिंद्रा को. बट अब इसमें यहाँ पे जो कहानी सुनाई जा रही है वो सुना रहा है महिंद्रा. सो नाउ अब उसने सुनाया में किस तरह से कहानी को बताता है, एक सिंपल सोबर सी बात को, कि पेड़ गिर गया. उस पेड़ के गिरने को भी कैसे उसने मतलब सरप्राइज से भर दिया, सस्पेंस से भर दिया. तो देखिए आगे फिर क्या है. द प्लेस आई कम फ्रॉम इज फेमस फॉर टिम्बर, ईश्वरन वुड बिगिन. तो ईश्वरन ने कहानी सुनाना शुरू किया. अब वो टेंट में बैठे हुए हैं, महिंद्रा उसकी कहानी सुन रहा है. तो उसने बताया कि सर मैं एक ऐसी जगह से आता हूँ जहाँ पे टिम्बर का, लकड़ी का काम होता है. देर इज ए रिचली वुडेड फॉरेस्ट ऑल अराउंड, और हमारे चारों ओर हमारे आसपास बहुत सारे जंगल हैं. द लॉक्स आर हॉल्ड ऑन द लॉरीज, और गाड़ियों में जो लॉक्स को यानी कि लकड़ियों को जो लादा जाता है वो एलिफेंट लादते हैं. दे आर ह्यूज वेल फेड बीस्ट, और जो बहुत बड़े बड़े हाथी होते हैं. When they turn wild, जब कभी वो गुस्सा हो जाते हैं, so even the most या wild हो जाते हैं, पागल हो जाते हैं, even the most experienced mahout is not able to control them. तो एक बहुत ही experienced mahout भी उनको control नहीं कर सकता. After this prologue ईश्वरन ऐसा कहने के बाद ईश्वरन ने would launch into an elaborate anecdote involving an elephant. तो वो कहानी सुना रहा था कि भाई हमारे गांव में ऐसे ऐसे, तो उसी गांव उसी कहानी के बीच में उसने एक और एनेक्डोट, उसने एक और कहानी जोड़ दी. क्या कहानी जोड़ी उसने वो देखिए क्या है. वन डे ए टस्कर एस्केप्ड फ्रॉम द टिम्बर यार्ड एंड बिगन टू रोम अबाउट स्टैम्पिंग ऑन बसेस टीयरिंग अप वाइल्ड क्रीपर्स एंड ब्रेकिंग ब्रांचेज एट विल. सो एक बार क्या हुआ कि एक हाथी, टस्कर मीन क्या है यहाँ पे, हाथी है, एस्केप फ्रॉम द टिम्बर, तो टिम्बर यार्ड से भाग गया, लकड़ियों के गोदाम से, लकड़ियों के आंगन से वो भाग गया. एंड बिगन टू रोम अबाउट, और उसने इधर उधर घूमना शुरू कर दिया. क्या किया उसने, स्टैम्पिंग ऑन बसेस, झाड़ियों को रौंद दिया, टीयरिंग अप वाइल्ड क्रीपर्स, बेलों को तोड़ दिया, एंड ब्रेकिंग ब्रांचेज एट विल, और पेड़ों की टहनियों भी तोड़ दी. यू नो सर, सर आपको पता है हाउ एन एलिफेंट बिहेव्स व्हेन इट गोस मैड, सर जब एक हाथी पागल हो जाता है वो कैसा बिहेव करता है, आपको पता है इस बात का. इट यस यू ईश्वरन वुड गेट सो कॉट अप इन द एक्साइटमेंट. ईश्वरन जो था ना वो एक्साइटमेंट में हो गया ऑफ हिज ऑन स्टोरी, अपनी खुद की कहानी में, एंड दैट ही वुड गेट अप, और फिर वो उठा एंड फ्रॉम द फ्लोर, अपने फर्श पे बैठा हुआ था, फर्श से उठा एंड जम्प अबाउट, और उछला, स्टम्पिंग हिज फीट, अपने पैर पटके, यस यू इन इमुलेशन ऑफ द मैड एलिफेंट, और उस मैड एलिफेंट को दिखाने के लिए. ये वो मैड एलिफेंट जो था उसकी नकल करने के लिए उसने अपने पैरों को फटका. ओके उसने दिखाया कि सर वो एक हाथी ऐसी ऐसी हरकतें करता है, ऐसा बिहेव करता है. द एलिफेंट रीच द आउटस्कर्ट्स ऑफ अवर टाउन, और जो एलिफेंट था वो हमारे शहर से बाहर निकल गया. ब्रेकिंग द फेंसेस डाउन द लाइक मैचस्टिक्स, और वो दीवारों को ऐसे तोड़ रहा था जैसे माचिस की तिल्लियां तोड़ रहा हो. ही वुड कंटिन्यू, और उसने ऐसा करना जारी रखा. किसने, हाथी ऐसा कर रहा था, एलिफेंट ऐसा कर रहा था. इट केम इन टू द मेन रोड, और आफ्टर दैट वो जो हाथी था वो मेन रोड पे आया. स्मैश्ड ऑल द स्टॉल्स सेलिंग फूड्स, और वहां पे उसने जितने भी स्टॉल्स लगे हुए थे सभी स्टॉल्स को गिरा दिया, स्मैश कर दिया. जो स्टॉल्स थे उसमें फूड स्टॉल थे, मड पॉट्स के स्टॉल्स थे, क्लॉथ्स के स्टॉल्स थे, सारे स्टॉल्स को उसने तोड़ दिया, तहस नहस कर दिया. पीपल रैन हेल्टर सेल्टर स्केल्टर इन पैनिक, लोग इधर उधर भागने लगे डर के मारे. द एलिफेंट नाउ एंटर्ड अ स्कूल ग्राउंड, और अंत में जो एलिफेंट था वो एक स्कूल के ग्राउंड में पहुंचा. यस यू स्कूल के ग्राउंड में पहुंचा. वेयर चिल्ड्रन वर प्लेइंग, जहां पे बच्चे खेल रहे थे. ब्रेकिंग थ्रू द ब्रिक वॉल, और वो पहुंचा स्कूल के ग्राउंड में तो दीवार तोड़ करके. ऑल द बॉयज रैन इनटू द क्लासरूम, सभी बच्चे दौड़ दौड़ करके अपने अपने क्लासरूम में चले गए. एंड शट द डोर्स टाइट, और दरवाजे बंद कर दिए. द बीस्ट ग्रंटेड एंड वंडर्ड अबाउट पुलिंग आउट द फुटबॉल गोल पोस्ट, और बीस्ट था वो अभी भी चिंघाड़ रहा था, ग्रंट कर रहा था, चिल्ला रहा था एंड घूम रहा था. उसने फुटबॉल गोल पोस्ट था उसको उखेड़ दिया. टीरिंग डाउन द वॉलीबॉल नेट को फाड़ दिया.
किकिंग एंड फ्लैटरिंग द ड्रम्स ओके कैप्ट फॉर वाटर, और वो ड्रम जो पानी के लिए रखे गए थे उनको किक मार के तोड़ दिया। एंड अपरूटिंग द शर्ब्स, और झाड़ियों को उखाड़ दिया। मीनवाइल ऑल द टीचर्स हैड क्लाइम्ड अप, और इसी दौरान सभी टीचर्स भी चढ़ गए ऑफ द टेरेस स्कूल की छत के ऊपर। एंड फ्रॉम वेयर दे हेल्पलेसली वॉच द डिप्रीडेशंस ऑफ द एलिफेंट, और वहां पे चढ़ करके वो छत पे चढ़ करके वो हाथी की बर्बादी को देख रहे थे, हाथी जो बर्बादी कर रहा था उसको देख रहे थे। There was not a soul below on the ground, जमीन पे कोई नहीं था। The streets were empty, streets थी वो खाली पड़ी थी। As if the inhabitants of the entire town had suddenly disappeared, और ऐसा लग रहा था कि जैसे ये शहर पूरा पूरा एकदम से खाली हो गया हो। I was studying in the junior class at that time, मैं उस टाइम पे छोटी क्लास में पढ़ता था। And was watching the whole drama, मैं भी ये सारी बातें देख रहा था from the rooftop, स्कूल की छत से। I do not know what came over me suddenly, और मुझे नहीं पता कि फिर मुझे क्या आया एकदम से। I grabbed a cane, मैंने एक डंडा लिया from the hands of one of my of the teachers, अपने एक टीचर के हाथ में से। And ran down the stairs, और पेड़ियों से उन सीढ़ियों से नीचे गया into the open खुले ग्राउंड में। The elephant grunted and menacingly swung a branch of a tree which it held in its trunk. तो मैं जब उस हाथी के पास गया तो हाथी भी चिंघाड़ रहा था। उसने मेरी तरफ एक ब्रांच, एक पेड़ की शाखा मेरी तरफ तोड़ के फेंकी जो उसने अपने मुंह में सूंड में पकड़ी हुई थी। It stamped its feet, और उसके पैरों पे गिरी। Kicking up a lot of mud and dust, उसने बहुत सारे मड को डस्ट को अपने ऊपर डाल लिया। And it looked frightening, और वो डरावना लग रहा था। But I moved slowly towards it, but मैं धीरे-धीरे उस हाथी के पास पहुंचा। Stick in hand, और मेरे हाथ में लाठी थी, छड़ी थी। People were watching the scene, hypnotized from nearby housetops, और लोग जो थे वो hypnotized, मंत्रमुग्ध होके hypnotized होकर के मुझे देखे जा रहे थे अपने घरों की छतों पे से। द एलिफेंट लुक्ड एट मी रेड आईड, और हाथी भी मुझे गुस्से से देख रहा था। रेडी टू रश टुवर्ड्स मी, और वो रेडी था मेरी तरफ दौड़ने के लिए, भागने के लिए। इट लिफ्टेड इट्स ट्रंक, उसने अपनी सूंड ऊपर उठाई एंड ट्रम्पटेड लाउडली, और बहुत जोर से चिंघाड़ा। एट दैट मोमेंट आई मूव्ड फॉरवर्ड, और उसी पल मैं भी आगे बढ़ गया। मस्टरिंग ऑल माई फोर्स, अपने पूरी ताकत के साथ। वेग्ड इट्स थर्ड टोनेल ऑन द क्विक, और फिर मैंने क्या किया कि उसके टोनेल के ऊपर, उसके पैर के ऊपर मैंने ना डंडा मारा। द बिस्ट लुक स्टन, और जो बिस्ट था वो एकदम से चौंक गया फॉर ए मोमेंट।